अगर आपके सामने इंस्टाग्राम पर इस तरीके से एरर आता है, यू कांट यूज़ ओरिजिनल ऑडियो फ्रॉम अ प्राइवेट अकाउंट, तो इसका क्या मतलब है और क्या इसका कोई सॉल्यूशन है। तो यहाँ से ये क्यों आता है ये एरर, पहले इसको देखना होगा। जैसे कि आप इस अकाउंट को यहाँ पर बात करें फॉलो करते हैं, लेकिन ये अकाउंट प्राइवेट है और यहाँ देख सकते हैं ये रील्स यहाँ पर जो है यहाँ पर बात करें डाली हुई है। और आपको इस जो ऑडियो है इसको यूज़ करना है, लेकिन ये ओरिजिनल ऑडियो है। यानी अगर यहाँ आप देख सकते हैं कि ये अकाउंट प्राइवेट है, ओरिजिनल ऑडियो है, यानी इस अकाउंट का ही ये ऑडियो है। इस अकाउंट ने और के यहाँ पर बात करें और कहीं से इस ऑडियो को नहीं लिया है। यानी ये अकाउंट भी जो है यहाँ पर बात करें प्राइवेट है और ये रील्स भी जो है रहेगी प्राइवेट, और साथ ही साथ ये ऑडियो भी प्राइवेट रहेगा। तो इसका अगर आपको यूज़ करना है तो आपको इस अकाउंट के जो है ओनर को बोलना होगा कि वो अपने अकाउंट को यहाँ पर बात करें प्राइवेट से हटाकर यहाँ पर बात करें अपने अकाउंट को पब्लिक करेगा, तो आप इस साउंड का यूज़ कर पाएंगे सिर्फ।